मेरा नाम है सलाम खान और आप देख रहे हैं इंडियन एक्शन। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार क्यों नहीं क्योंकि आज मैं रिएक्ट करने वाला हूँ ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन लाहौर। तो देख लेते हैं ये ऑरेंज लाइन मेट्रो कैसी है। तो अगर आप लोग उससे पहले नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइस चल के देख लेते हैं ये वीडियो, लेकिन अगर आप चल के देख लेते हैं वीडियो फिर करेंगे उसको बातें। लेट्स एक मिनट प्ले। ओह क्या मस्त ट्रेन मेट्रो, बहुत अच्छी मेट्रो है, लगता ही नहीं। देखो क्या मस्त है, ये दो व्यू क्या मस्त लिया है। भीड़ नहीं है, कोरोना के टाइम पता है क्या। हाँ मास्क लग रहा है। ये सेम इधर भी बहुत अच्छा है। क्या मस्त है मेट्रो। एकदम साफ एक कुछ भी नहीं क्लीन है। मेट्रो स्टेशन ऐसे भी क्लीन होते हैं आपको। बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारी मेट्रो है यार। ये बैठे दाम पर खाली भाई, अंदर से कितनी प्यारी है, बहुत ही प्यारी मेट्रो है गई। बहुत ही प्यारी मेट्रो है ये, जो क्या मस्त व्यू है। ये क्लीन लगता है मेट्रो स्टेशन है यार, कितना अच्छा है। 5 बजे का वीडियो है। बाहर कभी होता है स्टेशन ही का यार, कुछ घूमने वूमने की जैसे। कुछ बोल, कहाँ पहुँच गए। ये पीछे से क्या लोग है, ये देखो क्या मस्त मेट्रो। बहुत अच्छी लग रही है ये जगह पे, क्या मस्त व्यू वाला है। तो यहीं पे ये वीडियो खत्म हो गया एंड आप लोगों ने बहुत ही प्यारी वीडियो थी, बहुत अच्छी मेट्रो भी, बहुत क्लीन, पूरा स्टेशन मेट्रो का बहुत ही क्लीन था, बहुत एकदम पूरा साफ सुथरा, कुछ नहीं। लेकिन मुझे ये लगा कि थोड़ा बाहर का सिटी विटी का भी घुमाते अंदर रह के तो बहुत ही ज़्यादा कुछ अच्छा लगता कि नेक्स्ट स्टेशन पे उतर गई है। लेकिन फिर भी अच्छी थी मेट्रो, बहुत ही अच्छी थी, बहुत ही काफ़ी अच्छी मेट्रो थी। एक व्यू था वो जहाँ पे वो बाहर का थोड़ा दिखा रहे थे कि पानी वानी जहाँ पे था, वो मुझे लगता पार्क वार्क था, वहाँ से कोई निकल रही थी मेट्रो, वो भी बहुत ही अच्छे थे। लेकिन इधर से बिल्कुल नहीं था, मतलब कोरोना के टाइम पर था, मुझे लगता है खाली पूरा थी। लेकिन बहुत अच्छी प्यारी मेट्रो थी। तो आप लोग प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो एंड प्लीज़ बताइएगा कमेंट में कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।